गुड इवनिंग एवरीवन। आफ्टर हैविंग डिस्कशन ऑफ द SN2 एंड SN1 मैकेनिज्म, वी आर मूविंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज द स्टीरियोकेमिकल एस्पेक्ट्स ऑफ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। यू मस्ट हैव नोटेड व्हेन वी वर डिस्कसिंग SN2 रिएक्शन, देयर वी सॉ दैट द प्रोडक्ट हैज इनवर्टेड कॉन्फिगरेशन। SN2 में हमें इन्वर्जन ऑफ कॉन्फिगरेशन मिला था, राइट? एंड अनदर केस इन SN1 वी सॉ रिटेंशन ऑफ कॉन्फिगरेशन। इन फैक्ट SN1 रिएक्शन में आपको रिटेंशन इन्वर्जन दोनों मिलता है। नाउ टू अंडरस्टैंड दिस इन्वर्जन ऑफ कॉन्फिगरेशन, रिटेंशन ऑफ कॉन्फिगरेशन और रसेमाइजेशन, that means when both retention and inversion are obtained in the same proportion, we need to understand stereochemical aspects of nucleophilic substitution reaction. बिल्कुल घबराना नहीं है। अभी कुछ टाइम पहले ही आपको आइसोमेरिज्म में स्टीरियो आइसोमेरिज्म में मैंने ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म पढ़ाया था, राइट? दिस पर्टिकुलर टॉपिक इज रिलेटेड विद डैट ओनली। अगेन यू विल हैव टू go through that optical isomerism, cause of optical isomerism, और फिर से एक बार retention, inversion और SMIization discuss करना है। तो इसमें सबसे पहले we are going to talk about plane of polarized light, and ऑप्टिकल एक्टिविटी। सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विथ प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट एंड ऑप्टिकल एक्टिविटी। कैन यू रिकॉल प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट? प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट क्या होता है, याद आ रहा है? नॉर्मली व्हेन वी गेट लाइट फ्रॉम अ मोनोक्रोमेटिक सोर्स और फ्रॉम एनी सोर्स, the components of the light travel in all directions, right? लेकिन जब हम उसे निकोल प्रिज्म से पास करते हैं तो क्या होता है? The components of the light are propagating perpendicularly, right? एक दूसरे से एकदम ऐसे vertically perpendicular travel करते हैं। तो ये जो प्लेन होगा of consisting that light, उसे हम कहते हैं plane of polarized light. What do we call it? Plane of polarized light. And there are certain organic compounds which have ability to rotate plane of polarized light when it is passed through their solution. कुछ ऐसे organic compound हैं जिसमें ये ability होती है कि अगर plane of polarized light उन organic compound के solution से pass किया जाए, then they rotate the plane of polarized light. Either in the right direction or in the left direction. तो जब भी कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड ऐसा करता हो, जब भी कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड का सॉल्यूशन प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट को रोटेट करता हो, then that organic compound is said to have optical activity. ऑर्गेनिक कंपाउंड कैसा होगा? ऑप्टिकली एक्टिव, दैट इज सेड टू हैव ऑप्टिकल एक्टिविटी। एंड if it is rotating plane of polarized light in the right direction, then that is called dextro rotatory. us compound ko kya kahenge? dextro compound or dextro rotatory. dextro ek greek term hai, dextro ka matlab hota hai towards right. and if the compound is rotating plane of polarized light in the left direction, that is called levo rotatory. levo ka matlab hi hai towards left. okay, so क्या क्या इसमें की पॉइंट्स याद रखेंगे? ऑर्गेनिक कंपाउंड्स विच रोटेट प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट, कैन आई राइट प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट इन शॉर्ट लाइक दिस, POPL? सो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स विच रोटेट POPL, दैट इज प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट when
passed through their solution. Are called optically active. Are called optically active. Next, if plane of polarized light rotated towards right, it is called dextrorotatory. Dextrorotatory is represented as small d or with a plus sign. How do we denote or how do we represent dextrorotatory or dextrorotatory compound? By writing small d or plus sign. Yaad rakhiyega, small d denotes dextro. Small d ke jagah agar capital D hai, it is not meant for dextro. Capital D has a different meaning that we will be discussing ahead. Biomolecules chapter mein discuss karenge. Fine. Next hai, if the plane of polarized light rotated towards left, if it is rotated towards left, it is called levorotatory. Levorotatory. And how do we denote levorotatory? Small l or with the minus sign. Small l or minus sign. Now suppose if an organic compound exists in two different forms. एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो दो अलग अलग फॉर्म में रोटेट कर रहा है. वन ऑफ इट्स फॉर्म इज रोटेटिंग प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट टुवर्ड्स राइट एंड द अदर फॉर्म इज रोटेटिंग प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट टुवर्ड्स लेफ्ट. देन व्हाट वी विल कॉल दोस कंपाउंड्स? दोस कंपाउंड्स विल बी कॉल्ड ऑप्टिकल आइसोमर्स ऑफ ईच अदर. क्या कहा जाएगा? ऑप्टिकल आइसोमर्स ऑफ ईच अदर. सो below this you can write that this dextrorotatory and levorotatory compounds are optical isomers of each other. Main isko short mein aise likh deta hu. These are called optical isomers. That means dextro and levo form. डेक्स्ट्रो एंड लीवो फॉर्म ऑफ अ कंपाउंड क्या कहा जाएगा इनको? ऑप्टिकल आइसोमर्स. अब आपने एक चीज नोट किया होगा दैट व्हेन आई स्टार्टेड डिस्कसिंग ऑप्टिकल एक्टिविटी मैंने कहा सर्टेन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, फ्यू ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, सम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. दिस इज नॉट मीन्ट विथ ऑल ऑर्गेनिक कंपाउंड. सारे के सारे कंपाउंड्स ऐसा ऑप्टिकल एक्टिविटी शो नहीं करेंगे. कुछ ही ऑर्गेनिक कंपाउंड्स ऐसी ऑप्टिकल एक्टिविटी शो करते हैं. तो सबसे बड़ा क्वेश्चन यहां पे ये राइज होता है दैट व्हाट इज स्पेशल इन दोज ऑर्गेनिक कंपाउंड्स विच आर शोइंग ऑप्टिकल एक्टिविटी. जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स ऑप्टिकल एक्टिविटी शो कर रहे हैं, जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स ऑप्टिकली एक्टिव हैं, ऐसा क्या है उनमें? व्हाट इज द स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ दोज कंपाउंड which is enabling them to be optically active. ये हम discuss करेंगे, right? आपने कभी पाश्चर का नाम सुना है? लुईस पाश्चर? लुईस पाश्चर सुना है ना? मॉलिक्युलर एसिमेट्री chirality and stereo center. Now
वी आर मूविंग टुवर्ड्स डिस्कशन ऑफ द कॉज ऑफ ऑप्टिकल एक्टिविटी. अब हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो क्या डिस्कस करने चाह रहे हैं, द कॉज ऑफ ऑप्टिकल एक्टिविटी. क्यों कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं, इसका रीजन हम डिस्कस करने जा रहे हैं. सो इन दिस यू नीड टू नो दैट लुईस पाश्चर हैड वन ऑब्जर्वेशन दैट देर आर सम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स विच एग्जिस्ट इन डिफरेंट क्रिस्टलाइन फॉर्म्स. क्या ऑब्जर्व किया था लुईस पाश्चर ने, कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स ऐसे हैं जो अलग अलग क्रिस्टलाइन फॉर्म्स में एग्जिस्ट होते हैं, और उन क्रिस्टलाइन फॉर्म को जब सॉल्यूशन में कन्वर्ट कर प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट पास किया जाए देन दे शो ऑप्टिकल रोटेशन इन अपोजिट डायरेक्शंस. दे ऑब्जर्व दैट अगर एक क्रिस्टल सॉल्यूशन जो है अगर प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट को राइट की तरफ रोटेट कर रहा है तो दूसरा उसे लेफ्ट की तरफ रोटेट कर रहा है. सो दिस इज हाउ स्टीरियोकेमिस्ट्री वॉज बॉर्न. आप ये कह सकते हो दैट लुईस पाश्चर इज द फादर ऑफ स्टीरियोकेमिस्ट्री. स्टीरियोकेमिस्ट्री का ओरिजिन कैसे हुआ, बिकॉज ऑफ दिस स्पेसिफिक ऑब्जर्वेशन ऑफ लुईस पाश्चर. ही ऑब्जर्व दैट फ्यू ऑर्गेनिक कंपाउंड्स एग्जिस्ट इन डिफरेंट क्रिस्टलाइन फॉर्म एंड द सॉल्यूशन ऑफ दोस क्रिस्टलाइन फॉर्म्स रोटेट्स प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट इन द सेम मैग्नीट्यूड बट इन अपोजिट डायरेक्शंस. मतलब इससे पता चला ऑप्टिकल आइसोमर्स के बारे में और स्टीरियोकेमिस्ट्री के बारे में. फिर उन्होंने ये कहा दैट दिस एबिलिटी टू रोटेट प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट इज एक्चुअली रिलेटेड विद द बॉन्डिंग ऑफ कार्बन एटम्स इन द ऑर्गेनिक कंपाउंड. व्हाट ही सेड दैट इफ वी हैव अ मॉलिक्यूल, जैसे सपोज यहां पे मैं एक मॉलिक्यूल दिखा रहा हूं, आई एम शोइंग थ्री डायमेंशनल प्रेजेंटेशन ऑफ अ मॉलिक्यूल ओवर हियर. एट द सेंटर यू हैव कार्बन एटम, यहां पे क्या है, कार्बन एटम है. टू द कार्बन एटम आई एम शोइंग फोर डिफरेंट ग्रुप्स एज ए बी सी एंड डी. In short, what I am trying to show over here, I am trying to show that this carbon atom is having bond with four different groups. इस carbon atom के चारों bonding different groups से है. This carbon is bonded all around with four different groups. Suppose यहाँ पे chlorine है, यहाँ bromine है, यहाँ fluorine है और एक यहाँ iodine है. चारों के अलग अलग group हो गए. In such kind of molecule, the carbon is said to have asymmetry around it. कैसा molecule होगा ये? Asymmetric molecule. This is asymmetric molecule. And such asymmetric molecule where carbon is having all four different bondings, all four different groups bonded to it, उसको हम कहते हैं stereocenter. क्या कहते हैं? Stereocenter. Fine. So, such a carbon in an organic molecule which has all its four valency bonded to different groups is called stereocenter. Such a carbon in organic molecule which has all four valency bonded to different groups is called stereocenter. किसी भी organic molecule में कोई एक ऐसा carbon
जिसके चारों के चारों बॉन्ड्स डिफरेंट ग्रुप से हों, उसे क्या कहेंगे? स्टीरियो सेंटर. एंड व्हेनेवर सच स्टीरियो सेंटर इज प्रेजेंट इन द ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, इट इज लाइकली टू शो ऑप्टिकल एक्टिविटी. याद रहेगा हर्षित, अगर किसी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में स्टीरियो सेंटर प्रेजेंट है तो वो मॉलिक्यूल ऑप्टिकल एक्टिविटी शो कर सकता है. और भी कंडीशंस होते हैं लेकिन सबसे पहली कंडीशन तो क्या देखेंगे? स्टीरियो सेंटर. और स्टीरियो सेंटर का क्या मतलब हुआ? अ कार्बन एटम विच इज हैविंग ऑल फोर वैलेंसी बॉन्डेड टू डिफरेंट ग्रुप्स. ऐसा कार्बन जिसके चारों के चारों बॉन्डिंग्स अलग ग्रुप से हो, डिफरेंट ग्रुप से हो, उसे क्या कहेंगे? स्टीरियो सेंटर. ए बी सी डी मतलब ए बी सी और डी चारों डिफरेंट है, ठीक है? गेटिंग इट? प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट रोटेट करना चाहिए, यस. इसलिए तो मैंने बोला कि अगर स्टीरियो सेंटर है देन इट इज लाइकली टू शो ऑप्टिकल एक्टिविटी. मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो ऑप्टिकल एक्टिविटी शो करेगा ही, लाइकली टू शो ऑप्टिकल एक्टिविटी, ठीक है? चलिए, आ रहा है समझ में? क्या क्या समझा हमने? ऑप्टिकल एक्टिविटी फिर से एक बार रिकॉल हुआ कि ऑप्टिकल एक्टिविटी क्या होती है. इसमें डेक्स्ट्रो और लीवो को हमने फिर से याद किया और अब इसके रीजन का डिस्कशन कर रहे हैं कि व्हाई ऑप्टिकल एक्टिविटी इज शोन. तो उसमें एक रीजन हमें समझ में आया कि स्टीरियो सेंटर शुड बी देयर. इस स्टीरियो सेंटर को काइरल सेंटर भी कहते हैं, लेकिन काइरलिटी में थोड़ा सा आपको और एक बार डिटेल में याद दिलाता हूं. एक बार पहले देखा चुका है, देख चुके हैं. टुडे वी हैव बॉल एंड स्टिक मॉडल, विद द हेल्प ऑफ दैट अगेन वी विल रिकॉल इट, ठीक है? ओके, नाउ लेट्स डिस्कस काइरलिटी इन लिटिल मोर डिटेल. काइरलिटी हम डिस्कस कर रहे हैं और थोड़ा और ज्यादा स्पेसिफिक डिटेल्स में डिस्कस कर रहे हैं. देखिए, हमारे डेली लाइफ में भी, इन आवर एवरीडे लाइफ ऑल्सो, वी हैव लॉट मेनी कंपाउंड्स, वी हैव लॉट मेनी ऑब्जेक्ट्स, वेयर यू विल सी दैट व्हेन वी कीप दोज ऑब्जेक्ट्स इन फ्रंट ऑफ द मिरर इमेजेस एंड द ऑब्जेक्ट इटसेल्फ आर नॉन सुपर इम्पोजेबल. जैसे सपोज यहां मिरर है और मैं मिरर के सामने यूं खड़ा हूं, ठीक है? अपना पाम, अपना हैंड इस तरह से करके मैं खड़ा हूं मिरर के सामने, तो आई विल बी गेटिंग एन इमेज इन द मिरर. आपको पता है कि मिरर में मिलने वाला इमेज कैसा होता है? लेटरली इन्वर्टेड. मतलब अगर मैं मिरर के सामने यूं खड़ा हूं तो मिरर में जो मुझे इमेज दिख रहा होगा वो कुछ ऐसा होगा, राइट? अब यू हैव टू थिंक ऑफ दिस ऑब्जेक्ट एंड द इमेज बीइंग प्लेस्ड ओवर ईच अदर. लेकिन ये इमेज आपको पता है ये लेटरली इन्वर्टेड है, लेफ्ट राइट और राइट लेफ्ट में है. तो हम क्या करेंगे, इसको 180 डिग्री ऐसे रोटेट कर देंगे एंड देन द ऑब्जेक्ट एंड द इमेज विल बी ट्राइड टू ब्रिंग टुगेदर. व्हाट यू कैन सी, आर दे गेटिंग परफेक्टली सुपर इम्पोज? एक दूसरे को कवर अप कर रहा है, सुपर इम्पोज कर रहा है, नहीं कर रहा ना? तो सच ऑब्जेक्ट्स विच आर नॉन सुपर इम्पोजेबल ओवर मिरर इमेजेस, दोज ऑब्जेक्ट्स आर सेड टू हैव काइरलिटी. ऐसा ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल जो अपने मिरर इमेज पे नॉन सुपर इम्पोजेबल हो, जो अपने मिरर इमेज को कंप्लीटली कवर्ड अप नहीं करता, कंप्लीट सुपर इम्पोज नहीं करता, उनको क्या कहेंगे? काइरल मॉलिक्यूल. दे आर सेड टू हैव प्रॉपर्टी ऑफ काइरलिटी एंड दे आर कॉल्ड काइरल मॉलिक्यूल्स. और दूसरी तरफ मान लो एक फुटबॉल पड़ा है मिरर के सामने, मिरर इमेज एंड द फुटबॉल बोथ विल बी गेटिंग कंप्लीटली सुपर इम्पोज्ड. तो ऐसे ऑब्जेक्ट जो मिरर इमेज के ऊपर सिंपल सुपर इम्पोज हो जाए उनको क्या कहेंगे? एकाइरल. एकाइरल का मतलब जो सुपर इम्पोज हो जाता हो, और काइरल का मतलब विच आर नॉन सुपर इम्पोजेबल ओवर द मिरर इमेज. नाउ आई नीड वन हेल्पिंग हैंड ओवर हियर. शौर्य, यू कम आउट. Stand here. Keep this with you. See, this molecule is propane to all
या फिर ऐसा करते हैं इसको क्लोरीन एटम ही डेजिग्नेट करते हैं. तो दिस इज टू क्लोरो प्रोपेन, द मॉलिक्यूल इज टू क्लोरो प्रोपेन, राइट. तो आई हैव केप्ट टू क्लोरो प्रोपेन इन माई हैंड लाइक दिस. ओके, प्लीज सी द पोजिशन केयरफुली. दिस इज टू क्लोरो प्रोपेन. एंड नाउ सॉरी, यू हैव टू कीप दैट इन योर पाम सो दैट इट मस्ट अपीयर एज अ मिरर इमेज ऑफ इट. इसका मिरर इमेज दिखना चाहिए, राइट. व्हाट यू कैन सी, बोथ आर मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर. थोड़ा और क्लोज आ जाओ. बोथ आर मिरर इमेजेस ऑफ ईच अदर. दिस सेम एग्जांपल हैज बीन शोन इन एनसीईआरटी आल्सो, लेकिन वहां पे थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर की जगह पे 2D डायग्राम्स है, 2D स्ट्रक्चर्स है. तो देयर यू मे नॉट बी एबल टू थिंक अबाउट इट, लेकिन यहां पे आपको क्लियर दिख रहा है, ठीक है. अब आपको पता है कि ये लेटरली इन्वर्टेड इमेज है, तो लेटरली इन्वर्टेड इमेज के लिए हम क्या करेंगे, वी विल रोटेट इट बाय 180 डिग्री. तो चलो 180 डिग्री मैंने इसको ऐसे ऐसे रोटेट कर दिया, 180 डिग्री हो गया, यहां था और यहां आ गया. और अब देखो, अब मैं क्या कर रहा हूं, इन दोनों को एक साथ लाने की कोशिश कर रहा हूं. देखिए, द मॉलिक्यूल इज परफेक्टली गेटिंग सुपर इम्पोज, नहीं एक दूसरे से कंप्लीट ये सुपर इम्पोज हो जा रहा है, नहीं. जहां पे इसके मिथाइल ग्रुप है वही इसका भी मिथाइल ग्रुप है, जहां इसका हेलोजन है वही हेलोजन है, एवरीथिंग इज परफेक्ट. सो इट इज गेटिंग परफेक्टली सुपर इम्पोज. इसका मतलब ये जो मॉलिक्यूल है प्रोपेन टू ऑल या फिर टू क्लोरो प्रोपेन, ये ग्रीन कलर वाला स्पीयर जो है हमारे पास बॉल एंड स्टिक मॉडल में ग्रीन कलर इज डिनोटेड बाय, इट इज डिनोटिंग हैलोजन एटम, क्लोरीन एटम को डिनोट कर रहा है. लेकिन अभी फिलहाल के लिए मैं इसको चाहूं तो OH ग्रुप भी कंसिडर कर सकता हूं, है ना, मेरी मर्जी. तो वैसे में आप देखिए, अगर प्रोपेन टू ऑल भी कंसिडर करते हैं तो ये परफेक्टली सुपर इम्पोज हो जा रहा है. एक बार फिर से दिखाता हूं, फिर दिखाओ हर्षित, ध्यान से ऑब्जर्व करना. दिख रहा है पोजीशंस, दिख रहा है सारा थ्री डायमेंशनल स्पेटियल अरेंजमेंट, राइट. अब आपको पता है कि ये जो मिरर इमेज है ये लेटरली इन्वर्टेड है, इसका इसका लेफ्ट इमेज के राइट में दिख रहा है और इसका राइट इमेज के लेफ्ट में. तो मैं क्या कर रहा हूं, इसको मैं रोटेट कर दे रहा हूं. कितना रोटेट कर रहा हूं, 180 डिग्री लाइक दिस, 180 डिग्री, है ना. आपको ये देखना है कि ये ऐसा है तो ये घूम के इस तरफ आना चाहिए, राइट. और 180 डिग्री रोटेट करने के बाद नाउ आई एम ब्रिंगिंग बोथ ऑफ दिस दीज स्ट्रक्चर्स टुगेदर. जस्ट थोड़ा सा ये हो गया, देखिए इसको मैं साथ में ला रहा हूं. आप देखिए यहां पे साफ दिख रहा है, कंप्लीटली एक दूसरे को सुपर इम्पोज कर रहा है, राइट. इट इज सुपर इम्पोजिंग ईच अदर. तो ये कैसे मॉलिक्यूल हुए, एक काइरल, एक काइरल. कैसा मॉलिक्यूल है, एक काइरल. इसमें स्टीरियो सेंटर नहीं है, इसमें ऐसा एक भी कार्बन नहीं है जिसके चारों के चारों बॉन्डिंग डिफरेंट हो. देखो ये वाले कार्बन के साथ 3 हाइड्रोजन, ये वाले कार्बन एटम के साथ, ये वाले कार्बन एटम के साथ एक हाइड्रोजन, एक हैलोजन और दो मिथाइल ग्रुप. देखो दो आइडेंटिकल ग्रुप हो गए ना, और इस कार्बन एटम के साथ भी देखो ये 3 हाइड्रोजन है. तो ऐसा कोई भी कार्बन एटम इसमें नहीं जो स्टीरियो सेंटर है, इसीलिए स्टीरियो सेंटर के एब्सेंस में ये मॉलिक्यूल कैसा है, स्टीरियो सेंटर के एब्सेंस में ये मॉलिक्यूल कंप्लीटली सुपर इम्पोजिंग मिरर इमेज, दैट मींस ए काइरल. अब मैं क्या करूंगा, इसी बॉल एंड स्टिक मॉडल में थोड़े से चेंजेस करके मैं मॉलिक्यूल चेंज कर दूंगा. नाउ आई विल बी टेकिंग 2 क्लोरो ब्यूटेन. नाउ लुक एट दिस बॉल एंड स्टिक मॉडल केयरफुली. Here you can see 1, 2, 3, 4. Four carbon atoms are there in the straight chain, right? And on the second carbon atom, you have a halogen atom. Suppose it be chlorine atom. Then this molecule becomes 2-chlorobutane. कौन सा molecule है ये? 2-chlorobutane. I am holding 2-chlorobutane like this. And now you show the mirror image of this. ओके, ये 2-chlorobutane का, दिस इज द मिरर इमेज, ठीक है.
अब आपको क्या करना है, नाउ यू हैव टू थिंक ऑफ 180 डिग्री रोटेशन, राइट। तो इसका 180 डिग्री रोटेशन में व्हाट वी आर डूइंग, एक मिनट, दिस इज 180 डिग्री रोटेशन, फाइन। एंड इन दिस 180 डिग्री रोटेशन व्हाट यू कैन सी, इफ यू ब्रिंग द मॉलिक्यूल, इट इज लाइक दिस, सी। Now this time it is not getting superimposed. Please try to understand, try to see it carefully. अब यहाँ पे problem क्या आ रहा है, problem ये आ रहा है कि यहाँ पे जहां methyl group है, इस वाले structure में methyl की जगह क्या आ रहा है, ethyl group आ रहा है। हर्षित ध्यान से देखना, ये second carbon atom को मैंने पकड़ रखा है, second carbon atom के नीचे क्या है, methyl group है। यहां भी मैंने second carbon atom को पकड़ रखा है, टॉप से देखो, और इसके नीचे क्या आ रहा है, इथाइल ग्रुप। तो आप देखो, इथाइल और मिथाइल ग्रुप तो सुपर इंपोज नहीं हो पाएंगे ना, सो दिस इज द प्रॉब्लम, यू कैन नॉट सुपर इंपोज दिस, ये सुपर इंपोज हो ही नहीं रहा है। सुपर इंपोज जहां हुआ था वहां पे कितना अच्छा फिट हो रहा था, आपने देखा था, यहां पे ये एक दूसरे से फिट नहीं हो रहा है, दिस इज नॉट गेटिंग सुपर इंपोज्ड। सो सच नॉन सुपर इंपोजेबल मिरर इमेजेस, वेर एवर वी ऑब्जर्व, द मॉलिक्यूल इज सेट टू बी काइरल। मॉलिक्यूल कैसा होगा, काइरल। अच्छा, एक और खूबी दिखाता हूं आपको, जहां भी काइरल मॉलिक्यूल होगा वहां स्टीरियो सेंटर होगा। आप देखिए, पहला कार्बन, इसके तीन हाइड्रोजन एटम्स हैं, तो ये तो स्टीरियो सेंटर हो नहीं सकता। ये वाला कार्बन ऑब्जर्व करो, जो मैंने अभी हाथ से पकड़ रखा है, इस वाले कार्बन पे एक हैलोजन, एक हाइड्रोजन, दो हो गया, एक मिथाइल ग्रुप और इधर इथाइल ग्रुप। सो ऑल फोर बॉन्डिंग्स आर विद डिफरेंट, एक हैलोजन से है, एक हाइड्रोजन से, एक मिथाइल ग्रुप से, एक इथाइल ग्रुप से, चारों के चारों बॉन्ड डिफरेंट है। तो ये वाला कार्बन जिसे मैंने पकड़ रखा है, ये कार्बन क्या हुआ, स्टीरियो सेंटर, और स्टीरियो सेंटर होने की वजह से इट इज ऑल्सो शोइंग काइरलिटी। ठीक है, सो आई हैव ट्राइड माई बेस्ट टू गिव यू क्लैरिटी अबाउट काइरलिटी एंड ए काइरलिटी, अबाउट काइरल मॉलिक्यूल एंड ए काइरल मॉलिक्यूल। इसके अलावा आप कुछ एनिमेटेड वीडियोस देखोगे, उसमें भी घुमा घुमा के आपको एक दूसरे पे प्लेस करते हुए दिखाएगा, लेकिन उससे भी ज्यादा बेटर ये है, ये आपको लाइव पता चल रहा है। मैंने 180 डिग्री रोटेशन भी दिखाया, 180 डिग्री रोटेशन के बाद साथ में प्लेस करके भी दिखाया, दैट हाउ इट इज नॉन सुपर इम्पोजिबल। सो आई होप दिस विल गिव यू मोर क्लैरिटी, बट दिस entire chirality part you will have to note down from NCERT yourself. Make very small short points, draw the structures, जिस तरह से mirror image और 180 degree rotation दिखाया है, एक a chiral का example और एक chiral का example, दोनों NCERT से you will note it down for practice. Okay, right now we are moving ahead on to discussion of enantiomers, fine. अब मैं क्या कर रहा हूँ कि ये जो हैलोजन मैंने तब से कह रखा है ना, अब इसको हैलोजन नहीं बोल के कुछ और बोलते हैं, OH ग्रुप बोलूं चलेगा, या डू यू वांट मी टू प्लेस OH ग्रुप हियर, OH भी बना सकते हैं। वेट, नाउ लेट्स अंडरस्टैंड इनांशियोमर्स, आफ्टर अंडरस्टैंडिंग, आफ्टर हैविंग अ कंप्लीट नॉलेज ऑफ काइरलिटी एंड ए काइरलिटी, वी आर मूविंग टुवर्ड्स इनांशियोमर्स। कम राइट नाउ you can see an organic molecule in my hand, let me introduce this organic molecule to you. ye jo organic molecule aapko dikh raha hai, this organic molecule is butane 2-ol. kaun sa organic compound hai ye, butane 2-ol, this is butane 2-ol. 1 2 3 4 char carbon dikh rahe hain, hai na, aur is char carbon atom ke sath aap dekho second carbon atom pe ye OH group hai, this is oxygen atom, this is hydrogen atom, so this is butane 2-ol. और मैंने इस structure को इस तरह से बनाया है that the OH group is appearing towards right, right की तरफ show किया है मैंने OH को, okay? Now sorry, you show the same structure keeping OH towards left, ठीक है? Now what you can see that these two are mirror images of each other. And you know that they are non-superimposable. अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि ये non-superimposable mirror image है। तो such stereoisomers, ये जो दो stereoisomers हैं,
विच आर रिलेटेड टू ईच अदर एज नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेज. इन दोनों में क्या रिलेशन है, ये दोनों स्टीरियो आइसोमर है और एक दूसरे पे नॉन सुपर इम्पोजिबल है. सो दोज स्टीरियो आइसोमर्स विच आर रिलेटेड टू ईच अदर एज नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेजेस दे आर कॉल्ड इनांशोमर्स. तो ये क्या हुए, ये दोनों कंपाउंड क्या हुए, इनांशोमर्स हुए. इसमें से अगर ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी है तो ये क्या होगा, लीवो रोटेटरी. डेक्स्ट्रो में हम फंक्शनल ग्रुप को राइट की तरफ दिखाते हैं, लीवो में फंक्शनल ग्रुप को लेफ्ट की तरफ दिखाते हैं. सो दिस इज डेक्स्ट्रो रोटेटरी एंड दिस इज लीवो रोटेटरी. यू कैन राइट दिस एज प्लस ब्यूटेन टू ऑल एंड दिस एज माइनस ब्यूटेन टू ऑल. फाइन. एंड व्हेनेवर वी हैव द इनांशोमर्स, सच इनांशोमर्स मिक्स्ड इन इक्वल प्रपोर्शन. सपोज आपके पास ऐसा मिक्सचर है जिसमें ब्यूटेन टू ऑल प्लस एंड माइनस ब्यूटेन टू ऑल दोनों इक्विमोलर प्रपोर्शन में है. 50% इज प्लस ब्यूटेन टू ऑल, 50% इज माइनस ब्यूटेन टू ऑल. देन अंडर दैट कंडीशन इट इज कॉल्ड रेसमिक मिक्सचर. क्या कहा जाएगा उसको, रेसमिक मिक्सचर. इनांशोमर्स में एक चीज याद रखिएगा कि इनांशोमर्स हैव ऑल द फिजिकल प्रॉपर्टीज आइडेंटिकल. इनके सारे फिजिकल प्रॉपर्टीज आइडेंटिकल होते हैं, इनका मेल्टिंग पॉइंट, इनकी बॉइलिंग पॉइंट, इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, एवरीथिंग इज सिमिलर. द डिफरेंस इन दिस टू कंपाउंड, द डिफरेंस इन द टू आइसोमर्स ऑफ इनांशोमर्स इज ओनली इन देयर ऑप्टिकल रोटेशन. एक डेक्स्ट्रो होता है, दूसरा लीवो. एंड इन फैक्ट द मैग्नीट्यूड ऑफ रोटेशन इज सेम. मैग्नीट्यूड ऑफ रोटेशन कैसा होता है, सेम होता है. अगर सपोज अगर ये प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट को बाय एक्स डिग्री राइट की तरफ रोटेट करता है तो ये प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट को एक्स डिग्री लेफ्ट की तरफ रोटेट करेगा. दैट्स व्हाई अगर ये दोनों इक्विमोलर प्रपोर्शन में प्रेजेंट हुए तो एक क्या कर रहा होगा, एक प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट को राइट की तरफ रोटेट कर रहा होगा और दूसरा सेम उतने ही एंगल में प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट को लेफ्ट की तरफ रोटेट कर देगा. नेट ऑप्टिकल रोटेशन कितना हो जाएगा, व्हाट विल बी द नेट ऑप्टिकल रोटेशन, जीरो. है ना सिंपल. चलिए प्लीज कीप दिस एंड आई विल बी नोटिंग डाउन दीज शॉर्ट डेफिनेशंस हियर. सो इनांशोमर्स क्या है, स्टीरियो आइसोमर्स विच आर रिलेटेड टू ईच अदर एज नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेजेस. स्टीरियो आइसोमर्स विच आर रिलेटेड टू ईच अदर एज नॉन सुपर मिरर इमेजेस. स्टीरियो आइसोमर्स विच आर रिलेटेड टू ईच अदर एज नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेजेस आर कॉल्ड इनांशोमर्स. ठीक है, इनांशोमर्स हैव ऑल आइडेंटिकल फिजिकल प्रॉपर्टीज. They have all identical physical properties. They only differ in, बोलो क्या difference होगा, किस term में differ करते हैं. They only differ in terms of direction of rotation of plane of polarized light. ठीक है, they only differ in terms of direction of rotation of plane of polarized light. If one is rotating plane of polarized light to right, other will be rotating it to the left. Two same magnitude,
मैग्नीट्यूड सेम रहेगा। तो इसमें एक ये पॉइंट एडिशनली आपको याद रखना पड़ेगा, एंड इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ इनांशियोमर्स विल हैव 0 नेट ऑप्टिकल रोटेशन। हर्षित ये वाला आप मुझे जरा ये पॉइंट समझाइए, तो एन इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ इनांशियोमर्स विल हैव 0 नेट ऑप्टिकल रोटेशन, ऐसा क्यों होगा? मतलब एक आइसोमर इनांशियोमर्स का मतलब हुआ नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेजेस वाले दो स्टीरियो आइसोमर है, और इक्विमोलर का मतलब हुआ दोनों की प्रोपोर्शन सेम है, दोनों का कंसंट्रेशन सेम है। तो एक अगर प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट को x डिग्री राइट की तरफ रोटेट किया तो दूसरा आइसोमर उसको उतने ही डिग्री लेफ्ट की तरफ रोटेट करेगा। एज अ रिजल्ट देयर विल नॉट बी एनी नेट ऑप्टिकल रोटेशन, नेट ऑप्टिकल रोटेशन जीरो हो जाएगा। ठीक है, सो दिस इज व्हाट वी कॉल इनांशियोमर। ठीक है, और इसको हम क्या कहते हैं, इक्विमोलर मिक्सचर ऑफ इनांशियोमर्स, दिस इज ऑल्सो नोन एज रेसमिक मिक्सचर। क्या कहा जाता है? रेसमिक मिक्सचर। ऐसा मिक्सचर जिसमें दो इनांशियोमर्स इक्विमोलर प्रोपोर्शन में प्रेजेंट हो, उनको क्या कहा जाएगा? रेसमिक मिक्सचर। और ऐसी रिएक्शन जिसमें आप रेसमिक मिक्सचर ऑप्टेन कर रहे हो एज अ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ही आपको 50% डी और 50% एल आइसोमर मिल रहा है, देन दैट पर्टिकुलर रिएक्शन और द प्रोसेस इज कॉल्ड रेसमाइजेशन और रेसमिक मॉडिफिकेशन। प्रोसेस को क्या कहते हैं? रेसमाइजेशन और रेसमिक मॉडिफिकेशन। ठीक है, so in the stereochemical aspects now we have understood optical activity, we have understood the cause of optical activity, we introduced stereo center, we have understood chirality also, achirality also, enantiomers and racemic mixture also. Now next we are moving on to looking back retention of configuration, inversion of configuration and racemization process. Now why we have discussed this entire optical activity, the optical isomers, enantiomers, chirality, why we have discussed this, the purpose of discussing all this topic is to understand retention of configuration, inversion of configuration and racemization. So now we are on to this topic, retention. Retention of configuration ka kya matlab hai? It is the preservation of spatial arrangement around asymmetric carbon atom during a chemical reaction or a chemical transformation. जब भी किसी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल या किसी ऑर्गेनिक सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल के अंडर कोई रिएक्शन हो रहा हो और उस रिएक्शन के बाद और उस ट्रांसफॉर्मेशन के बाद उसमें प्रेजेंट एसिमेट्रिक कार्बन के अराउंड जो स्पेटियल अरेंजमेंट ऑफ एटम्स थी वो अगर प्रिजर्व रहे, फाइनल प्रोडक्ट में भी आपको वही स्पेटियल अरेंजमेंट मिले, अरेंजमेंट ऑफ एटम्स इन स्पेस, स्पेटियल अरेंजमेंट रिफर्स टू arrangement of atoms in space, then that phenomenon is retention. Us process ko kya kahenge? Retention. To kaise agar retention define karna ho to kaise likhenge? preservation of integrity or preservation of spatial arrangement of bonds to an asymmetric carbon. Asymmetric carbon का मतलब हुआ stereo center to an asymmetric carbon during chemical transformation.
ड्यूरिंग केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन इज कॉल्ड रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन. कैसे डिफाइन करेंगे? प्रिजर्वेशन ऑफ इंटीग्रिटी ऑफ स्पेटियल अरेंजमेंट या सिंपली प्रिजर्वेशन ऑफ स्पेटियल अरेंजमेंट ऑफ बॉन्ड्स टू एन एसिमेट्रिक कार्बन ड्यूरिंग इट्स केमिकल रिएक्शन और केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन, दैट इज कॉल्ड रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन. जिसको समझने के लिए एक यहाँ पे जनरल रिएक्शन दिखा रहा हूं, आपके एनसीईआरटी का ही एग्जाम्पल दिखा रहा हूं. ये है ए, दिस इज बी, दिस इज सी एंड दिस इज एक्स. ठीक है, यहां पे क्या है, यहां पे कार्बन एटम है, दिस इज कार्बन एटम. एंड व्हाट यू कैन सी दैट ऑल फोर बॉन्डिंग्स आर डिफरेंट. मैंने यहां पे ए बी सी एक्स दिखाया, मतलब चारों के चारों बॉन्ड डिफरेंट है. तो ये आपका स्टीरियो सेंटर हुआ या एसिमेट्रिक कार्बन हुआ. ठीक है, अब मैं क्या कर रहा हूं, यहां पे एक्स का रिप्लेसमेंट, एक्स को हेलोजन मान लेते हैं और एक्स की रिप्लेसमेंट मैं वाई से कर रहा हूं. आई एम टेकिंग अनदर न्यूक्लियोफाइल वाई माइनस एंड इट विल बी सब्स्टिट्यूटिंग एक्स हियर. तो जब ये एक्स को सब्स्टिट्यूट करेगा तो व्हाट यू विल बी गेटिंग, यू विल बी गेटिंग दिस. देखो दोनों में क्या डिफरेंस है, दोनों में कोई डिफरेंस है? एक ही छोटा सा डिफरेंस है कि इन प्लेस ऑफ ग्रुप एक्स नाउ वी हैव ग्रुप वाई. बट इज देयर एनी डिफरेंस अराउंड द अरेंजमेंट ऑफ बॉन्ड्स अराउंड द एसिमेट्रिक सेंटर? नहीं. यहां पे जैसे जो बॉन्ड्स प्रेजेंट थे, जो इसका थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट था या जो स्पेटियल अरेंजमेंट था, वही स्पेटियल अरेंजमेंट आपको यहां पे भी मिल रहा है. दैट इज इन शॉर्ट यू आर गेटिंग, क्या मिल रहा है आपको यहां पे, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन. What we are obtaining over here, we are obtaining retention of configuration. याद रखिएगा, in a reaction where no bond to an asymmetric center are broken, we get retention of configuration. रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन. अब देखो ऊपर जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताया ना, ये जो एग्जाम्पल आपसे डिस्कस किया मैंने, ये एग्जाम्पल तो जस्ट एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है जो आपको रिटेंशन समझाने के लिए मैंने किया. ये समझाने के लिए कि देखो यहाँ पे जो थ्री डायमेंशनल और स्पेटियल अरेंजमेंट ऑफ एटम्स है, वही स्पेटियल अरेंजमेंट यहाँ पे भी है, इसी को रिटेंशन बोलते हैं. लेकिन हमें ऑर्गेनिक रिएक्शंस में रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन कब मिलता है? तो रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन हमें तब मिलेगा जहां नो बॉन्ड टू एन एसिमेट्रिक सेंटर आर ब्रोकन. मतलब ऐसे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जहां स्टीरियो सेंटर पे प्रेजेंट बॉन्ड ब्रेक ना हो, उसे उस कंडीशन में आपको क्या मिलेगा, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन. और उसकी एक बहुत अच्छी एग्जाम्पल एनसीईआरटी में ली हुई है. आई विल बी टेकिंग द सेम एग्जाम्पल टू डिस्कस. सेम एग्जाम्पल यहाँ पे मैं आपको लेके समझाऊंगा. तो लेट्स टेक दिस दैट एग्जाम्पल. दिस इज Can you identify this compound? Can you name this compound?
इस कंपाउंड का नाम बता सकते हो? यहाँ पे एक बॉन्ड और दिखा देता हूँ। हाँ बोलो, इस कंपाउंड का नाम बता सकते हो? एक दो तीन चार, चार कार्बन एटम है। तो यहाँ नंबरिंग भी कर देता हूँ, दिस इज वन टू थ्री फोर। अच्छा ये वाला तो स्टीरियो सेंटर जैसा लग रहा है ना? नहीं, स्टीरियो सेंटर नहीं लग रहा है ये वाला कार्बन। सनी, ये स्टीरियो सेंटर है या नहीं? इस कार्बन एटम के साथ ये एक हाइड्रोजन, ये CH2OH, यहाँ CH3 और नीचे इथाइल। चारों बॉन्डिंग डिफरेंट है ना, अलग अलग ग्रुप है ना, तो स्टीरियो सेंटर ये हुआ या नहीं? ये वाला कार्बन का बात कर रहा हूं मैं, दिस कार्बन एटम, इज दिस स्टीरियो सेंटर और नॉट? है ना। चलिए अब हम इसकी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कर रहे हैं, और उस न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में वी आर टेकिंग HCl इन प्रेजेंस ऑफ ZnCl2 एज द रिएजेंट। रिएजेंट क्या ले रहे हैं? HCl इन प्रेजेंस ऑफ ZnCl2। इफ यू कैन रिकॉल द सेम मेथड वी हैव डिस्कस्ड इन प्रिपरेशन ऑफ हेलो अल्केन, है ना, ग्रुप्स प्रोसेस याद आ रहा है? ग्रुप्स प्रोसेस, लुकास रिएजेंट यूज किया यहां पे। अब क्या होगा यहां पे? OH विल बी रिप्लेस्ड बाय क्लोरीन, लेकिन OH को रिप्लेस करने के लिए बॉन्ड कहां ब्रेक होगा? यहां पे नहीं। तो आपको जो फाइनल मॉलिक्यूल मिलेगा, दैट फाइनल मॉलिक्यूल और द प्रोडक्ट विल बी लाइक दिस। इस मॉलिक्यूल को ध्यान से देखिए और ऊपर वाले जो स्टेटमेंट है उससे रिलेट करके देखिए। इस रिएक्शन को ध्यान से देखिए, इस ट्रांसफॉर्मेशन को ध्यान से देखिए, और मैंने ऊपर जो स्टेटमेंट लिखा है उस स्टेटमेंट से रिलेट करो। यहां पे देखो, बॉन्ड क्लीवेज तो हो रहा है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो रही है, और प्राइमरी अल्काइल अल्कोहल का ही हो रहा है। प्राइमरी अल्कोहल है ना, ये प्राइमरी अल्कोहल है या नहीं? प्राइमरी अल्कोहल का ही न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो रहा है, लेकिन उसके बावजूद आप देखो स्टीरियो सेंटर से कोई भी बॉन्ड ब्रेक नहीं हुआ। देयर इज नो बॉन्ड ब्रोकन ओवर द स्टीरियो सेंटर, नो बॉन्ड टू एन एसिमेट्रिक सेंटर आर ब्रोकन। तो आप देखो इसकी जो कॉन्फ़िगरेशन थी वही कॉन्फ़िगरेशन यहां पे भी मिली, सेम स्पेटियल अरेंजमेंट। क्या मिला? रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, तो ये एकदम दिमाग में बैठा लो। क्या बैठाना है दिमाग में? क्या बैठाना है? कि जब कभी भी SN2 रिएक्शन हो, उसमें अगर स्टीरियो सेंटर पे प्रेजेंट कोई बॉन्ड ब्रेक नहीं हो रहा, इफ नो बॉन्ड ओवर एन एसिमेट्रिक कार्बन और ओवर इस स्टीरियो सेंटर इज ब्रोकन, तो आपके प्रोडक्ट में कौन सा कॉन्फिगरेशन मिलेगा? रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। और इसका उल्टा, अगर स्टीरियो सेंटर से बॉन्ड ब्रेक होता है तो इफ द बॉन्ड प्रेजेंट टू एन स्टीरियो सेंटर ब्रेक्स देन व्हाट? अगर स्टीरियो सेंटर पे प्रेजेंट बॉन्ड ब्रेक होगा तो क्या मिलेगा? इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। इसमें रिटेंशन मिला ना, तो अगर स्टीरियो सेंटर वाली बॉन्ड ब्रेक होती तो क्या मिलता? इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, है ना सिंपल। नाउ लेट्स डिस्कस इन्वर्जन, रिटेंशन एंड रेसमाइजेशन इन वन शॉट। दैट मींस विद द सिंगल एग्जांपल वी आर गोइंग टू डिस्कस रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन एंड रेसमाइजेशन। तो सबसे पहले लेट अस इमेजिन व्हाट यू कैन सी, दैट वी हैव एन ऑप्टिकली एक्टिव अल्काइल हैलाइड। ये अल्काइल हैलाइड कैसा है? ऑप्टिकली एक्टिव। क्यों ऑप्टिकली एक्टिव? क्योंकि यहां स्टीरियो सेंटर है, एज वी हैव अ स्टीरियो सेंटर, सो दिस इज ऑप्टिकली एक्टिव। नाउ इन केस ऑफ दिस ऑप्टिकली एक्टिव अल्काइल हैलाइड, यू हैव द पॉसिबिलिटी एज हियर आई एम शोइंग द पॉसिबिलिटी ऑफ इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन।
So this I am showing inversion of configuration. What you can see that the spatial arrangement has just been inverted. सीधा उल्टा हो गया है नहीं. तो सपोज ये जो आपको मिला ये है ए और इसको हम कहेंगे इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन. इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन हुआ क्या, द एक्स इज गेटिंग रिप्लेस्ड बाय न्यूक्लियोफाइल वाई. जबकि दूसरे एग्जांपल में मैं ना रिटेंशन शो कर रहा हूं C2H5 सेम ऐसा ही दिखा रहा हूं. यहां वाई आ गया एंड बाकी सब सेम है. व्हाट यू कैन सी दैट बोथ ऑफ दिस हैव द सेम स्पेटियल अरेंजमेंट. ओनली डिफरेंस इज एक्स की जगह पे वी हैव वाई. इसको आई एम कॉलिंग बी एंड दिस इज नथिंग बट रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन. ये क्या मिल रहा है, रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन. Now another case in which you are getting 50% A and 50% B. That means you are getting equimolar mixture. इसको क्या हम कहेंगे, racemization. This process will be called racemization. Okay? So with the single molecule as a substrate, I am showing inversion of configuration, retention of configuration and racemization. Harshit, तीनों का मतलब clear हो रहा होगा, right? Inversion of configuration, retention of configuration and racemization. चलिए, now we will be discussing two more examples in this. अब हम क्या करेंगे, SN2 और SN1, दोनों में ही ऑप्टिकली एक्टिव अल्काइल हैलाइड लेके उसका एग्जांपल डिस्कस कर लेंगे, बोथ फॉर SN2 एंड SN1. बी रेडी फॉर इट. टू मोर एग्जांपल्स इन दिस एस्पेक्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस. एक हम देखेंगे ऑप्टिकली एक्टिव अल्काइल हैलाइड्स का SN2 रिएक्शन और सेम वे ऑप्टिकली एक्टिव अल्काइल हैलाइड्स का SN1 रिएक्शन. बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें जो की पॉइंट्स मैं लिख रहा हूँ वो नोट करके रखना. You have multiple choice questions coming on to that concepts in board examination. Direct MCQ questions आते हैं और अभी 2023 के examination में इस पे case based question भी आया हुआ है. ठीक है, तो जो अभी बता रहा हूं प्लीज ध्यान से try to concentrate and understand it properly. SN2 reaction of optically active alkyl halides gives inversion of configuration. याद रखना ये. लेकिन इसमें एक कंडीशन और है, वो कंडीशन ये है कि भाई स्टीरियो सेंटर पे प्रेजेंट बॉन्ड ब्रेक होना चाहिए. अगर मान लो ऑप्टिकली एक्टिव है लेकिन स्टीरियो सेंटर वाला बॉन्ड ब्रेक नहीं हुआ तो आपको इन्वर्जन नहीं रिटेंशन मिलेगा. याद रहेगा. चलिए, तो इसमें हम एग्जांपल ले रहे हैं. लेट्स टेक द एग्जांपल एज बुक एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक वाला ही एग्जांपल ले रहे हैं. आई एम टेकिंग टू ब्रोमो ऑक्टेन एज द एग्जांपल. ठीक है, 6, 7, 8 और सेकंड कार्बन पे ब्रोमीन है तो दिस इज प्लस 2-bromo-octane. इजी, राइट की तरफ ब्रोमीन लिखा है इसलिए प्लस 2-bromo-octane. इसको डेक्स्ट्रोरोटेटरी मान लिया है हमने. और अब क्या कर रहे हैं, अब इसका हम न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कर रहे हैं. तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में आई एम रिप्लेसिंग ब्रोमीन बाय OH-. तो
तो OH माइनस से रिप्लेस करने पे अब मुझे यहाँ इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन मिल रहा है, जिसमें आई एम गेटिंग दिस कंपाउंड। आप देखो जस्ट उल्टा हो गया, नहीं छाता उल्टा हो गया, राइट। और ये क्या है, ये है माइनस ऑक्टेन टू ऑल, यही है ना। सो इनवर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, ये वाला डेक्स्ट्रो रोटेटरी था और जो प्रोडक्ट मिला वो क्या है, लिवो रोटेटरी। इजी। अर्लियर द अल्काइल हैलाइड विच यू हैव चूजन, दैट अल्काइल हैलाइड वॉज डेक्स्ट्रो रोटेटरी, नहीं डेक्स्ट्रो रोटेटरी था। या सपोज मान लो ऐसा, ये तो हम यहाँ पे बाई कन्वेंशन ले रहे हैं कि मैंने इसको राइट की तरफ लिखा तो यहाँ प्लस साइन शो कर दिया, है ना। एक्चुअल देखा जाए तो ये आपका ये लिवो रोटेटरी है, तो चलो माइनस लेते हैं, माइनस टू ब्रोमो ऑक्टेन। तो ये वाला आपको जो मिलेगा ये क्या मिलेगा, प्लस। मतलब एक दूसरे के रेस्पेक्ट में द साइन ऑफ रोटेशन विल बी जस्ट अपोजिट, है ना। अगर आप ये डेक्स्ट्रो से स्टार्ट कर रहे हो तो प्रोडक्ट यहाँ लिवो मिलेगा इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन में, और अगर लिवो से स्टार्ट कर रहे हो तो ये डेक्स्ट्रो मिलेगा। गेटिंग इट। चलो इसी तरह SN1 में याद रखिएगा, SN1 रिएक्शन ऑफ ऑप्टिकली एक्टिव अल्काइल हैलाइड, अल्काइल हैलाइड गिव्स रेसमाइजेशन SN1 रिएक्शन ऑफ ऑप्टिकली एक्टिव अल्काइल हैलाइड्स, इसमें आपको क्या मिलेगा, रेसमाइजेशन। तो इस रेसमाइजेशन को समझने के लिए यहां पे भी हम एग्जांपल लेते हैं, और थोड़ी देर पहले जो एग्जांपल लिया था ना वही एग्जांपल ले रहे हैं। I am taking this example can you identify this molecule can you identify this molecule 2-bromobutane kya hai ye 2-bromobutane So 2-bromobutane upon first, इसमें दो स्टेप में दिखाऊंगा, मैं पूरी मैकेनिज्म दिखा रहा हूं। तो इसमें पहला मैं आयोनाइजेशन दिखा रहा हूं, आयोनाइजेशन में क्या होगा, क्लीवेज, हेट्रोलिटिक क्लीवेज। तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे कैटायन फॉर्म होगा, कार्बो कैटायन, यही कार्बोकेटायन बनेगा ना, यू विल बी गेटिंग दिस कार्बोकेटायन फॉर्म, पॉजिटिव चार्ज ऑन कार्बन एटम, राइट। नाउ इन द सेकेंड स्टेप आई एम राइटिंग सेकेंड स्टेप हियर, सो इन द सेकेंड स्टेप आई एम टेकिंग कार्बोकेटायन and over this carbocation I am showing the attack of nucleophile OH minus nucleophile is attacking. So what you can see that OH minus nucleophile can have the attack from both the direction, nahi dono hi direction se nucleophile attack kar sakta hai. So as a result yahan pe aapko ek product ye mil sakta hai, one of the product obtained is this, kya mila, retention of configuration, aur dusra product aapko mil sakta hai ye,
ये क्या मिला? इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन. एंड रिटेंशन एंड इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन बोथ व्हेन ऑब्टेंड इन द रेशियो 50:50, दैट मीन्स 50% ये मिल रहा हो, 50% ये मिल रहा हो, तो क्या होगा? ये आपको मिल रहा है प्लस ब्यूटेन टू ऑल, और ये मिल रहा है माइनस ब्यूटेन टू ऑल. तो ये दोनों एक दूसरे के नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेज हैं. दे बोथ आर नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेजेस. क्या है? इनांशोमर्स हैं. और ये इनांशोमर्स अगर आपको 50:50 मिल रहा है तो ये प्रोसेस क्या हो जाएगा? रेसमाइजेशन. और ये जो मिक्सचर बनेगा, ये क्या कहेंगे मिक्सचर को? रेसमिक मिक्सचर. ओके, सो हियर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ऑफ हेलो अल्केन गेट्स ओवर. हेलो अल्केन में हमें टोटल तीन रिएक्शन डिस्कस करनी है. न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, सेकंड है रिएक्शन विद मेटल्स, और थर्ड है एलिमिनेशन. ठीक है, इन तीन रिएक्शन में एक रिएक्शन हमारा न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन ओवर हो गया. न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के एग्जांपल पढ़े, मैकेनिज्म पढ़े, और मैकेनिज्म के बाद न्यूक्लियोफिलिक स्टीरियोकेमिकल एस्पेक्ट्स ऑफ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन भी पढ़ लिया. फाइन, अब हम रिटेंशन, इन्वर्जन, रेसमाइजेशन ये सभी अच्छे से समझते हैं. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट रिएक्शन, दैट इज एलिमिनेशन रिएक्शन.